एक समय की बात है। एक शिक्षक ने बच्चों को पेड़ों के महत्व के बारे में सिखाने का निर्णय किया। उन्होंने बच्चों को यह सिखाने के लिए एक अनोखी कहानी सुनाई। कहानी शुरू होती है एक छोटे से पेड़ के साथ, जिसका नाम वृक्षराज था। वृक्षराज कभी बहुत हरित और सुंदर था, लेकिन धीरे धीरे उसके स्वास्थ्य में कमी हो रही थी। शिक्षक ने बच्चों से पूछा, क्या तुम जानते हो कि वृक्षराज क्यों दुखी है? एक बच्चे ने कहा, नहीं, हमें तो नहीं पता। शिक्षक ने मुस्कुराते हुए बताया, वृक्षराज दुखी है क्योंकि उसकी जड़ें साफ नहीं हैं और उसे उसके पोषण की कमी है। इसके बाद शिक्षक ने बच्चों से साथ मिलकर एक मिट्टी और जल से भरी गाड़ी लाई और उन्हें सिखाया कि कैसे पेड़ को अच्छे से पोषित किया जा सकता है। पेड़ के चारों ओर सफाई की, मिट्टी में खाद, पानी और प्रेम मिलाकर एक सुरक्षित और स्वस्थ पेड़ बनाया। शिक्षक ने कहा, आज से हम सभी मिलकर गांव में पेड़ लगाएंगे और उनकी देखभाल करेंगे। शिक्षक ने पेड़ पौधों की विशेषताएं बताते हुए कहा, देखो बच्चों, ये नीम का पेड़ है। इसकी पत्तियां और छाल रोगों को दूर करती है, साथ ही औषधि के रूप में काम आती है। फिर एक फलदार पेड़ की ओर इशारा किया, यह सेब का पेड़ है। इसके फल से हमें विभिन्न पोषक तत्व मिलते हैं और हमारी सेहत के लिए यह बहुत लाभकारी है। शिक्षक ने बच्चों से कहा, देखो, पेड़ों से हमें न केवल शांति, स्वस्थता और आर्थिक सहारा मिलता है, बल्कि हमें एक हरित और सुरक्षित पर्यावरण का भी लाभ होता है। प्राकृतिक संतुलन बना रहता है। इस कहानी से यही सीख मिलती है कि हमें पेड़ पौधों की महत्वपूर्ण भूमिका को समझना चाहिए। पेड़ों की सही देखभाल करना हमारी जिम्मेदारी है। वे हमें न केवल ताजगी और ऊर्जा प्रदान करते हैं, बल्कि हमारे पर्यावरण को भी सुरक्षित रखने में मदद करते हैं।